ऐसे ही सोती है। स्नोरिंग लेने में तो अच्छे अच्छे आदमियों को पीछे छोड़ दे, इतनी भयानक भयानक लेवल की स्नोरिंग करती है बाई गॉड कि मैं कभी कभी रात में डर जाती हूँ कौन आ गया। अभी ना ये एडजस्ट नहीं हो पा रही है। अभी मेरी लैप में थी, अब देखो यहाँ आके बैठ गई, कभी वहाँ चले जाएगी, ऐसे ही करती रहती है। पता नहीं भाई इसको कितना टाइम लगता है एडजस्ट होने में। क्या हो गया बेला? बाबू बेतू, नहीं आ रही है, एडजस्टमेंट नहीं हो पा रही बच्चू।